हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भरावो? ठीक ठाक ही वे। अज अस वत गए हैं दरिया ते चेक करन के यार के हालात चलते पैन। मैं ते मेरा पुबेर मतलब फुफ्फो का बेटा नहीं होंदा। वो तो अस वग गए हैं दरिया ते अस आखे यार पानी का निज़ाम देखिए के सीन चलता पिए। लेकिन पानी के पिछों आमद दुआ करो यार अल्लाह खैर करे। तो पानी पिछू चढ़न का रहे पे पानी का रंग ही हूँ तो चेंज हो मतलब कि रत्ता जिहा रंग उसना। तो आस्ता आस्ता पानी की आमद कर लोग तमाशबीन इन पे और सैफन ते काफ़ी सियाह आए हुए घूमन फिरन पानी वगैरह वेखन। तो अस रिलेटिव पे वेखन तो फुल इंजॉय